बच्चों गुड मॉर्निंग टीटी। वाह कितना सुंदर। ओ माय गॉड। ओ इस गेंद को हम लोग कहाँ पर रखें? चलते हैं हम लोग। आ गई। वाह आ गई, ये तो बहुत खतरनाक आ गई। ओ माय गॉड ये तो टूट रही है बच्चों। ओ यार ये धीमे धीमे टूट रही है, पुरानी हो चुकी है। वाह हॉर्स भी आ गया। यहाँ पर देखो ट्रैक्टर। वाह कितना खतरनाक जेसीबी। वाह जेसीबी बच्चों। ओ माय गॉड जेसीबी है यहाँ पर। ओ इस ट्रैक्टर को खड़ा करना पड़ेगा। ठक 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 ठक। वाह ये ट्रैक्टर भी खड़ा हो चुका है बच्चों। वाह कितना सुंदर। हमारे पास तो बहुत सारे खिलौने हैं, इतने सारे खिलौने। देखो खिलौने मजा आ जाता है बच्चों। वाह ओ हाथी आजा, तो भी सामने सामने आ जाना, क्यों पीछे उतरे। वाह और सामने देखता है तो बहुत सुंदर लगता है तुम। वाह बच्चों देख लो बहुत सारे खिलौने हमारे पास है। एकदम मजा आ गया है, मजा तो खूब आ रहा है बच्चों इस खिलौने को देखकर। वाह ट्रैक्टर को भी देखकर, वाह ट्रैक्टर को भी देखकर मजा तो बहुत आ रहा है हमको। बच्चों देख सकते हो बच्चों। वाह ट्रक ट्रक सबको ढकेल दिया। वाह आ जाओ सभी को ढकेल रहा है। वाह ये माय गॉड कितना जाने, हमारी में बहुत पावर है। वाह वो बच्ची आ जा, तू क्या कर रही इधर पर? मुझे ट्रैक्टर के ऊपर रहने दो। बच्ची आप देख सकते हो इस ट्रैक्टर के ऊपर रहना चाह रही थी लेकिन रह नहीं पाई। वाह कितने खिलौने हैं हमारे पास बच्चों। देखो वाह वो पैरेट थोड़ा इधर आ जाए तो मैं पे। वाह बच्चों पैरेट ही पैरेट कितना सुंदर है। और बहुत सारे खिलौने। तो बच्चों आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। वाह।